ये देखिए बोलेरो आई हुई है, BS6 गाड़ी है। और इस गाड़ी में मोबिल तो एक भी नहीं है भैया, आपको दिखा देता हूँ। पहले ही चेक किया, देखिए गेज खींचा हूँ और पोंछ के लगा, साफ करके गेज अंदर फिलअप। ये देखिए, अब इसका मोबिल कहाँ गया ना ड्राइवर जानता है, ना गाड़ी जानता है, ना मिस्त्री जानता है। नहीं है मोबिल। 2 महीना पहले इसका सर्विसिंग करवाए थे बोल रहा है, और 2 महीना पहले गाड़ी मैक्सिमाइल ओरिजिनल जो महिंद्रा का आता है वही डाले थे बोलना है कस्टमर का। तो इसमें गाड़ी का पिकअप प्रॉब्लम था और गाड़ी धुआं दे रही थी, धुआं में बदबू भी आ रहा था। तो गाड़ी का डायग्नोस करने के बाद समझ में आया कि इसका टर्बो ख़त्म हो चुका है। तो टर्बो हमने खोल रखा है, ये देखिए। और आपको टर्बो का कंडीशन देख, ये देखिए टर्बो खोल के निकाले हैं। ऐसे तो ठीक दिखेगा, मगर देख लीजिएगा क्या हुआ है। ये देखिए, ये टूटा हुआ है। एग्जॉस्ट वाला जो इसका पंखा रहता है टर्बो का, ये टूटा हुआ है, ये घूम ही नहीं रहा। तो हो सकता है इसके वजह से सारा मोबिल खींच के बाहर बहा दिया हो। गाड़ी में बैक कंप्रेसर जैसा भी लग रहा है। अब टर्बो लगाने के बाद गाड़ी का देखेंगे क्या हाल है। तो इसका बीमारी यही है, पिकअप नहीं ले रहा है, धुआं छोड़ रहा है और धुएं में गंध भी आ रहा है। ये इनटेक फैन है इसका, अब सामान डालना होगा नया। बुरी तरह टूटा है।